हिमाचल में कंटिन्यू 4 दिनों से बारिश हो रही है। तो गुड मॉर्निंग एवरीवन, वेलकम बैक टू माय न्यू ब्लॉग। आज फिर से एक नए दिन की शुरुआत हो रही है। तो आज ये ब्लॉग थोड़ा लेट शुरू हो रहा है, अभी के ऑलमोस्ट 11:40 हो रहे हैं। तो मैं आपको एक अपडेट दे दूं, हिमाचल में कंटिन्यू 4 दिनों से बारिश हो रही है। तो हिमाचल में रेड अलर्ट जारी कर दिया गया है। तो मैं आपको बाहर चेक करवाता हूँ। तो अभी मैं रेडी हो गया हूँ, चलते हैं बाहर, फिर आपको पूरा रिव्यू दिखाते हैं।